Hi guys, Praveen Khanna is back and today I am going to solve task 1 from Cambridge 6 test 3, which is basically the life cycle of silkworm and the production of silk cloth. So this task is the combination of life cycle as well as the process, and I am going to explain this task in very simple way so that with very simple approach you could also be able to score very good bands. And let's have a look. First of all, it is a life cycle which is basically having 1, 2, 3, 4, 5 stages. So pehli stage pe jaise ki moth hai, jo fly hai, adult fly, wo patte par eggs lay kar raha hai. And secondly, after 10 days jo silkworm hai wo larva bahar nikal raha hai aur wo mulberry leaf aur wahan pe food likha hai, means ye is leaf ke upar feed karta hai. और जैसे ही इसको खाता है बड़ा होता होगा, और आफ्टर 4 to 6 वीक्स हम क्या देख रहे हैं, सिल्क थ्रेड बन रहा है और जो कि लार्वा के जो बॉडी के चारों तरफ इट इज़ गेटिंग वाउंड. एंड आफ्टर 3 to 8 डेज जो एक कोकून तैयार हो जाता है एंड देन दी लार्वा इज लिविंग इट आफ्टर 16 डेज एंड इट इज़ बिकमिंग मोथ. और मोथ फिर दोबारा यानी कि वो एग्स ले कर रहा है, यानी कि मीनवाइल ये रिप्रोड्यूस करने से पहले मेटिंग वगैरह करता होगा एंड दैट्स वाई इट इज़ लेइंग एग. और इससे फिर दोबारा एक नई साइकिल शुरू हो रही है, प्रॉबिंग फर्दर टू प्रोडक्शन ऑफ सिल्क क्लोथ. सो पहला स्टेप सेलेक्ट कर लिया इन्होंने कोकून को, उसको इन्होंने बॉयल कर लिया. तो यहाँ पर हम पैसिव वॉइस यूज़ करेंगे. फर्दर अनवाइंडिंग हो रही है और अनवाइंडिंग से थ्रेड 300 to 900 मीटर लेंथ का ऑब्टेन हो रहा है. देन ट्विस्टिंग हो रही है, राइट, यानी कि जो तीन जो थ्रेड्स को ट्विस्ट करके स्ट्रेंथन किया जा रहा है यहाँ पर जो सिंगल थ्रेड को. एंड डाइंग प्रोसेस विच कैन बी डन स्ट्रेट अवे और इट कैन ऑल्सो बी डन आफ्टर वीविंग. वीविंग यानी कि कपड़ा बुनना, वीव करने के बाद भी इसको किया जा सकता है. और इस तरह से जो सिल्क क्लोथ को तैयार कर लिया जाता है और उसको डाई भी कर लिया जाता है. Right, so in our overview what we can write, it is simple looking process. अब यहाँ पर हमने एक बात जरूर जो कवर करनी है, which is always given over here, summarize the information by selecting and reporting the main features and make comparisons where relevant. So in this case your stage number 2 of life cycle of silkworm is very very important, because जो mulberry leaf इसके according ही जो output है which is your silk thread will depend and accordingly cocoon will be made and later on that cocoon will get converted into the cloth. Fine guys, so now things are very much clear and let us now start writing. So together we are putting one sentence. Hum sari baaton ko ikattha likh dete hain. Illustrations reveal kar rahi hain stages jo ki silkworm apni life ke duran go through karta hai. So let's put this, the illustrations reveal the stages which a silkworm goes through its life. Ab saath mein process of converting silk fiber into cloth bhi ye aa raha hai. And along with this there is process of converting silk fiber into cloth. राइट, सो अब लाइफ साइकिल को हम पहले एक्सप्लेन करेंगे. अब जो लाइफ साइकिल है वो शुरू हो रही है लेइंग ऑफ एग्स से ऑन मलबरी लीफ, और मोथ एग्स को ले कर रहा है. सो द लाइफ साइकिल ऑफ सिल्कवॉर्म स्टार्ट्स विद लेइंग ऑफ एग्स ऑन मलबरी लीफ बाय मोथ, राइट. और सेकंड स्टेज 10 दिनों के बाद होती है, एग्स हैच होते हैं और लार्वा बाहर निकलते हैं और वो फीडिंग शुरू कर देते हैं मलबरी लीफ के ऊपर. So at second stage after 10 days eggs hatch and larva comes out which starts feeding on mulberry leaf. Fine, ab agli jo stage ho rahi hai wo 4 se 6 hafton ke baad when larva apne aap ko wo surround kar raha hai silk thread se, right. So ye ek shell type structure yahan pe ban ja raha hai. So then the next stage happens after 4 to 6 weeks when larva surrounds itself with silk thread which becomes like a shell. और फिर 3 to 6 दिनों बाद ये इसको कोकून कहा जाता है, ओके. एंड आफ्टर 3 to 6 डेज इट इज कॉल्ड कोकून. हम यहाँ पर ये भी कह सकते हैं कि दिस स्ट्रक्चर इज रिकोगनाइज एज कोकून, आप ये भी यहाँ पर बात लिख सकते हैं. लेटर the larva leaves this
एंड ग्रोज इनटू मोथ, जो कि आगे रिप्रोड्यूस कर सकता है मेटिंग के बाद टू स्टार्ट साइकिल अगेन. सो विच कैन रिप्रोड्यूस आफ्टर मेटिंग टू स्टार्ट साइकिल अगेन. फाइन, अब इससे हमने जो लाइफ साइकिल एक्सप्लेन कर दी. ऑन प्रॉबिंग फर्दर, तो जो सिलेक्टेड कोकून्स को लिया जाता है क्लोथ मेकिंग के लिए, सिलेक्टेड कोकून्स आर टेकिंग फॉर क्लोथ मेकिंग. अब पहले इनको बॉयल किया जा रहा है, इनिशियली दीज आर बॉयल्ड, जिससे कि अब वी कैन अंडरस्टैंड कि बॉयलिंग से अनवाइंडेड मतलब सॉफ्ट हो जाता होगा, तो अनवाइंड करना उसको आसान हो जाता है. सो विच मेक्स दीज ईजी टू अनवाइंड. अब कॉन्सिक्वेंटली आपको 300 से 900 मीटर्स के लेंथ का थ्रेड मिल जाता है जो अनवाइंडिंग दे देती है. कॉन्सिक्वेंटली अनवाइंडिंग गिव्स अ सिल्क थ्रेड ऑफ 300 टू 900 मीटर लेंथ. अब यहाँ पर ट्विस्टिंग की जा रही है, यानी कि सिंगल थ्रेड को स्ट्रेंथन किया जा रहा है. सो फर्दर टू स्ट्रेंथन सिंगल थ्रेड, थ्री थ्रेड्स आर ट्विस्टेड टुगेदर. अब इसके बाद जो हम बात कर सकते हैं, या तो सीधा ही थ्रेड को डाई कर दिया जाता है, या डाइंग को वीविंग करने के बाद, कपड़े को बुनने के बाद भी किया जा सकता है. सो लेटर इधर न्यू थ्रेड इज ड्राइड स्ट्रेट अवे, और डाइंग कैन बी डन आफ्टर वीविंग द क्लोथ. फाइन, सो इससे हमने सारे प्रोसेस को एक्सप्लेन कर दिया. नाउ वी आर लेफ्ट विद ओवरव्यू. सो इन ओवरव्यू द प्रोसेस ऑफ ऑब्टेनिंग सिल्क एंड कन्वर्टिंग इट इनटू क्लोथ इज सिंपल, इज सिंपल प्रैक्टिस, राइट. और अब हमने जैसे कहा था कि हमने एक मेन स्टेज को हाईलाइट करना है, तो वो हम स्टेज नंबर 2 को करने जा रहे हैं. एंड द स्टेज वेयर सिल्कवर्म ईट्स मलबरी लीव्स सीम्स क्रूशियल बिकॉज इट डिसाइड्स द यील्ड ऑफ सिल्क थ्रेड. फाइन गाइज, सो दैट वे दिस टास्क इज ओवर इन 197 वर्ड्स एंड इट इज कवरिंग ऑल असेंशियल एलिमेंट्स एंड इट इज हैविंग डिफरेंट devices to ensure smooth connectivity, and this task is surely going to give you 7.5 bands, right? So that is end of this video. Bye bye, and we will meet in next video blog.